नमस्कार दोस्तों, ये ओनिडा का एसी अपना 1.5 टन का। अब ये इतना वाइब्रेशन क्यों कर रहा है, इतना ये नॉइज़ क्यों कर रहा है? अगर आप पीछे की साइड देखोगे तो पूरा ब्लॉक हुआ है। आप देख सकते हो वीडियो के अंदर कुछ पीछे की जो अपनी ऑयल है पूरी जाम हो चुकी है। इसके लिए वो जो अपना कंप्रेसर का जो एम्पेयर है वो बढ़ेगा और इसका जो वाइब्रेशन है, आवाज़ है, नॉइज़ है, ये और ज़्यादा जाएगा। इसके लिए आपको डीप सर्विसिंग करना पड़ेगा। फोम मार के पूरा क्लीन किया तो ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको भी वैसा सेम सिचुएशन मिलता है तो एक बार सर्विसिंग करके ले लो।